हेलो एवरीवन दोस्तों, आज फिर से मैं एक न्यू टॉपिक पे वीडियो लेकर आ गया हूँ गाइस। सो गाइस, आज का जो हमारा वीडियो होने वाला है वह होने वाला है स्पीकर के बारे में गाइस। जी हाँ फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि आपके मोबाइल फ़ोन में वीडियो तो प्ले हो रहा है गाइस, लेकिन साउंड से आवाज़ नहीं आ रहा है गाइस। जी हाँ फ्रेंड्स, ऐसा प्रॉब्लम बहुत सारे मोबाइल में हो जाता है गाइस। तो इस प्रॉब्लम का सोल्यूशन मैं इस वीडियो में बताने वाला हूँ गाइस। सो गाइस, मेरा नाम है दिलीप, आप देख रहे हैं दिलीप उसका। अगर चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए गाइस, अपना एक छोटा भाई समझ कर दोस्त। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ क्या करना है। सबसे पहले इस प्रॉब्लम का सलूशन मैं 5 तरीका बताने वाला हूँ गाइस। पांचों तरीका अगर आप अपनाएंगे तो आपका 100% मोबाइल सॉल्व हो जाएगा गाइस। तो दोस्तों, सबसे फर्स्ट में मैं जो तरीका बताने वाला हूँ वह यह तरीका है कि सबसे पहले आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल फ़ोन का जो पावर बटन है उसको प्रेस करके रखना है गाइस। इस प्रकार से जैसे प्रेस करके रखेंगे, यहाँ पे आपको रीस्टार का ऑप्शन दिखेगा गाइस। अपने मोबाइल फ़ोन को सबसे पहले रीस्टार कर लेना है। रीस्टार करने के बाद आपको अपने मोबाइल फ़ोन का स्पीकर चेक करना है वीडियो प्ले करके। अगर प्रॉब्लम का सलूशन हो जाता है तो ठीक है, नहीं तो मैं दूसरा तरीका बताने वाला हूँ गाइस। और दूसरा तरीका अपनाने के लिए आपको क्या करना है कि अपने मोबाइल फ़ोन का सेटिंग ओपन कर लेना है। इस प्रकार से जैसे ही सेटिंग ओपन करेंगे, इस प्रकार से आपको थोड़ा सा स्क्रॉल करना है। स्क्रॉल करने के बाद आपको दिखेगा अबाउट सेटिंग। अबाउट सेटिंग के ऊपर क्लिक कर देना है। इसके बाद यहाँ पे आपको रिसेट का ऑप्शन दिखेगा, रिसेट के ऊपर क्लिक कर देना है गाइस। जैसे रिसेट के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पे सबसे फर्स्ट में आपको देखने को मिलेगा रिसेट ऑल सेटिंग गाइस। रिसेट ऑल सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ पे आपको रिसेट सेटिंग कर देना है गाइस। ऐसा करने से आपके मोबाइल फ़ोन में जो भी सेटिंग में अगर छेड़खानी हुआ होगा गाइस, तो आपका प्रॉब्लम सही हो जाएगा गाइस। यह हमारा दूसरा तरीका था गाइस। अब मैं तीसरा तरीका बताने वाला हूँ, अब ध्यान से देखिएगा। अगर आपका प्रॉब्लम अभी भी सॉल्व नहीं हुआ है तो अपने मोबाइल फ़ोन में गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन कर लेना है गाइस। जैसे गूगल क्रोम ब्राउज़र ओपन करेंगे, यहाँ पे सर्च बार में आपको सर्च कर देना है फिक्स माई स्पीकर। फिक्स माई स्पीकर आपको सर्च कर देना है इस प्रकार से। जैसे ही सर्च करेंगे, यहाँ पे सबसे फर्स्ट में वेबसाइट दिख जाएगा, आप देख सकते हैं फिक्स माई स्पीकर का। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है गाइस। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, इस प्रकार से ओपन हो जाएगा। यहाँ पे यह जो पानी वाला ऑप्शन दिख रहा है, अगर मान लीजिए आपका फ़ोन पानी वगैरह में गिर चुका है गाइस, तो आपके स्पीकर से आवाज़ नहीं आ रहा है, तो यह जो वेबसाइट है यह स्पीकर का पानी निकालने के लिए है गाइस। इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है गाइस। जैसे ही क्लिक करेंगे, एक साउंड आएगा, उस साउंड को आपको फुल करके रखना है गाइस। तो चलिए मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। ये हमारा तीसरा तरीका हो गया गाइस। इससे भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है गाइस, तो मैं आपको चौथा तरीका बताने वाला हूँ गाइस। सो गाइस, इस वीडियो को लास्ट तक देखेंगे तभी आपको सारा प्रॉब्लम का सलूशन मिल पाएगा गाइस। तो आपको क्या करना है कि अपने डायलर पैड को ओपन कर लेना है इस प्रकार से गाइस। और आपको एक कोड मैं बता रहा हूँ, उस कोड को आपको टाइप करना है *H0283H। इस कोड को आपको सर्च कर देना इस प्रकार से गाइस। सर्च करने के बाद मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे आप अपने स्पीकर का माइक चेक कर सकते हैं। यानी कि ये आपका फर्स्ट स्पीकर है ऊपर वाला, यह आपका नीचे वाला स्पीकर है गाइस। जैसे इसके ऊपर क्लिक करेंगे, आपको कान में लगाकर सुनना है गाइस। जी हाँ, इसका आवाज़ बहुत तेज़ नहीं आता है। जिस प्रकार से आप किसी से बात करते हैं, माइक से आपका आवाज़ आता है, उस प्रकार से आवाज़ आएगा। जैसे कि मैं यहाँ पे अपना फर्स्ट पे क्लिक करता हूँ, आप देख सकते हैं इस प्रकार से आवाज़ आता है। और अगर सेकेंड में क्लिक करूँगा तो आप देखेंगे इस प्रकार से आवाज़ आता है गाइस। इस प्रकार से आवाज़ आता है। तो आपको क्या करना है कि अपने कान में लगाकर सुनना है गाइस कि आपका स्पीकर सही है या नहीं है। अगर सही है तो आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। अगर गड़बड़ है तो आपको अपने मोबाइल को दुकान पे दिखाना पड़ेगा गाइस। यह आपको मैंने चौथा तरीका बता दिया हूँ गाइस। इससे भी अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होता है तो मैं आपको पांचवा तरीका बताने वाला हूँ, वो भी लास्ट तरीका। इससे तो आपका 100% प्रॉब्लम सॉल्व हो ही जाएगा गाइस। वहाँ पे आपको एक कोड और डायल कर देना है, *#0*#। इस कोड को आपको टाइप कर देना है गाइस। टाइप करने के बाद यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन आपको देखने को मिलेगा। आपको स्पीकर चेक करना है तो स्पीकर के ऊपर क्लिक करना है और इस प्रकार से साउंड आएगा।
इस प्रकार से आप अपना साउंड का स्पीकर टेस्ट कर सकते हैं दोस्त। इतना करने के बाद 100% आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो चुका होगा गाइस। 5 तरीका मैं आपको बताया। सो गाइस, मैं उम्मीद करता हूं कि आपको यह वीडियो काफ़ी पसंद आया होगा गाइस। तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा गाइस, और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए गाइस, क्योंकि मेरा न्यू यूट्यूब चैनल है गाइस। मेरे को सब्सक्राइबर की ज़रूरत है दोस्त, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। बड़े यूट्यूबर को तो सभी लोग सपोर्ट करते हैं, फुल सब्सक्राइब करते हैं। प्लीज़ आपसे निवेदन है कि सब्सक्राइब करके जाइए गाइस। सो गाइस, मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।